हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल आरडीआर पर। मैं हूं आपका रेल दोस्त रोहित। मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए कुछ रेल अपडेट। तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। तो रेलवे की छोटी बड़ी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आपको हर अपडेट का नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल सके। पहली न्यूज़ निकल कर आती है 100 स्पेशल ट्रेनों को लेकर रेलवे जल्द ही 100 जोड़ी और स्पेशल ट्रेनों को चलाने की अनुमति देगा। और इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो लाने वाला हूं जिसमें बताने वाला हूं कि कौन कौन सी ट्रेनें चलेंगी। अगली न्यूज़ की बात करें तो नीट, एनडी और जी मेन के एग्जाम सेंटर पर पहुंचने के लिए बिहार राज्य में 20 जोड़ी डेमू और मेमू ट्रेन की सेवा दी गई है। इन ट्रेनों के रूट पर सभी स्टॉपेज के अनरिजर्व काउंटर खोले गए और मुंबई लोकल में भी एग्जामिनीज को यात्रा के लिए अनुमति दी गई है। ट्रेनों की लिस्ट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगली न्यूज़ की बात करें तो 12/903 और 904 मुंबई अमृतसर के बीच में चलने वाली गोल्डन टेम्पल एक्सप्रेस इस ट्रेन को एलएचबी कोचों में बदलने के लिए 4 रेक मिल चुके हैं। पहली बार इसको 15 सितंबर से रवाना किया जाएगा। अगली न्यूज़ मेट्रो सर्विस को लेकर है। जैसा कि आप सबको पता चल गया होगा कि 7 सितंबर से इनकी सर्विस चालू कर दी जाएगी, मगर मेट्रो में यात्रा करने के लिए मेट्रो टोकन नहीं दिया जाएगा। सिर्फ आपको मेट्रो कार्ड से ही यात्रा करने की अनुमति होगी। अगली खबर 1 सितंबर से दानापुर डिवीजन में अंतर्गत पटना से पंडित दीनदयाल उपाध्याय तक 02309 राजेंद्र नगर नई दिल्ली राजधानी स्पेशल ट्रेन को 130 किलोमीटर प्रति घंटा की गति के साथ रेल परिचालन की शुरुआत की गई। अगली खबर सोलर प्लांट को लेकर है। अब देश के 960 रेलवे स्टेशन सोलर एनर्जी के साथ संचालित होंगे, जिसमें बड़े रेलवे स्टेशन आते हैं जैसे पुरानी दिल्ली, जयपुर, कोलकाता, गुवाहाटी, हैदराबाद, वाराणसी और भी बड़े रेलवे स्टेशन शामिल हैं। 2030 तक 500 से ज़्यादा रेलवे स्टेशन पर सोलर प्लांट लगाने का टारगेट है। तो बस दोस्तों, अगर अपडेट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और ऐसी ही अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में अच्छी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।